बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करोड़ों अरबों दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, उनकी आल औलाद और असहाब पर। मैं हूँ यूसुफ डोगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए एक विलेज व्लॉग लेकर हाज़िर हूँ। इस व्लॉग में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किस तरह एक किसान पहले गंदम को मेहनत के साथ बोता है, फिर उसकी जो पूरी सेवा करता है और उसके एक मखसूस अरसे के बाद तकरीबन 5-6 माह बाद जब अल्लाह ताला का करम साथ शामिल हाल होता है तो फिर उसकी फ़सल पक कर तैयार हो जाती है। फिर उसको काटता है, काटने के बाद फिर उसको संभालता है, फिर उसके बाद गहाई के लिए मशीन लगाता है। तो आज गंदम की गहाई का अमल आपको लाइव मनाज़र दिखा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगी। तो चलिए लाइव मनाज़र आपके साथ शेयर करते हैं।